दोस्तों ये मजदूर इसमें खुदाई कर रहा होता है, तभी इसमें अंग्रेजों का दबा हुआ खजाना दिखता है। फिर ये लड़का इस मालिक को नदी के इसलिए इसे छुपाकर अपने छोटे भाई के पास ले आता है। फिर ये लड़का बोलता है मैंने देख अंग्रेजों के दबा हुआ खजाना ले आया है। इसका छोटा भाई बोलता है तो हम करोड़पति हो गए। फिर ये लड़का बोलता है चलो इसे सेफ जगह पर ले चलते हैं। फिर ये दोनों इसे सेफ जगह पर ले आते हैं। फिर ये जैसे ही इसे खोलने लगते हैं तो अब इनके साथ कुछ ऐसा होने वाला है जिसे आप भी देखकर हैरान हो जाओगे। यदि आप हनुमान जी के भक्त है तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर इस मटके में कुछ नहीं निकल रहा है। फिर ये देखकर हैरान हो जाते। फिर ये अपने मालिक के पास वापस से चले जाते हैं। फिर मालिक बोलता है वो मटका मैंने ही छुपाया था कि तुम लालची हो या